Good morning once again, and today I am going to start with grasslands. We have covered adaptations of animals found in desert, of plants found in desert, and we have covered one more topic, mountains, adaptations found in plants and animals that are found on mountains. So now I am covering grasslands, right? And for knowing grasslands, one must know that grasslands are what? Grasslands, they are dry and windy, okay? And there you will find more grass in comparison to trees. उसको हम grassland बोलते हैं, बहुत huge area जहाँ पे grass हो, ठीक है? अब grasslands भी different types के होते हैं, which you will study in geography, but अभी हम सिर्फ एक general grassland की बात करेंगे, and two animals, ठीक है? Which we will cover. So grasslands are what? They are dry and windy. So let us come to the main point very quickly. So I am going to discuss with you adaptations found in lion. देखिए lion और deer को हम discuss करेंगे, and you can find के they have very special features to survive in grasslands. So what are those special features which are there present in lions as well as in deers? So first of all, I am starting with lion. Yes, so starting with adaptations in lion. So you will find what? That they have eyes. First of all, I want to ask you that lion is carnivore or herbivore? It is carnivore. It eats flesh of other animals, of herbivores. So they have eyes. Now keeping in the this point in mind that the lion is a carnivorous animal, so obviously it will hunt animals, okay, to satisfy its hunger. So they have eyes in front that help them to see their prey. Example deer. I have given example of deer deliberately because the next animal that we will discuss is deer from a great distance. So eyes kaisi hoti hai front mein. Have you ever gone to zoo? Zoo agar kabhi aap gaye honge to you might have noticed how the eyes of lion look like. Even aap uski aankhon mein bhi agar dekhna chahenge na to you could may develop fear. Maine dekha to mujhe sach pe laga us din ki jo hai that is why it is the king of jungle. So the eyes in front that help them to see their prey. बहुत एग्जैक्ट लोकेशन उससे पता चलती है कि कितना दूर है उसका प्रे. प्रे मींस जो शिकार है, लाइक डियर. दे हैव शार्प टीथ एंड लॉन्ग क्लॉज इन देयर फ्रंट लेग्स टू कैच एंड टेयर द फ्लैश ऑफ देयर प्रे. शार्प टीथ, ऑब्वियसली कार्निवोर्स की एक फर्स्ट इंडिकेशन क्या होता है? दे हैव वेरी पॉइंटेड कैनाइंस. और क्यों होते हैं? बिकॉज यू नो दैट कैनाइंस आर यूज्ड फॉर टेयरिंग द फ्लैश. तो और शार्प टीथ एंड लॉन्ग क्लॉज इन देयर फ्रंट लेग्स, क्योंकि आपने देखा है फ्रंट लेग से ही ये अपने शिकार को ग्रैब करते हैं, पकड़ते हैं, और उसमें अपने क्लॉज जो है बिल्कुल क्या कर देते हैं, इंसर्ट कर देते हैं, और उससे ही वो फ्लैश जो है वो निकालते हैं. सो दे हैव वेरी शार्प टीथ. अब आप खुद अंदाजा लगा लीजिए, इफ़ यू कुड हैव सीन अ लायन, तो इफ़ यू आर फॉन्ड ऑफ डिस्कवरी और नेशनल जियोग्राफिक और एनिमल प्लैनेट, यू कुड हैव सीन एपिसोड्स ऑफ वाइल्ड एनिमल्स ऑल्सो, और उसमें अगर आप देखेंगे तो आपको सारी एडेप्टेशन बहुत ईजिली समझ में आएंगी. ठीक. देयर लाइट ब्राउन कलर हेल्प्स देम हाइड इन ड्राई ग्रासलैंड्स व्हेन दे हंट फॉर देयर प्रे. जब बिल्कुल ग्रासलैंड्स, ऐसा भी टाइम आता है जब ड्राई हो जाती है, एक्सट्रीम समर पड़ रही है और बहुत गर्मी है, तो वॉट यू विल फाइंड दैट देयर लाइट ब्राउन कलर हेल्प देम हाइड इन ड्राई ग्रासलैंड. So I told you when I started this chapter, I explained you that habit, किसी भी surroundings में adjust करने के लिए they adaptations कैसी होती हैं. वो they can be also you can say that the color also help animal or plant to survive. तो light brown color, you know the color of a lion, it helps the lion to hide in dry grasslands. तो बिल्कुल जो prey होता है वो क्या उसको रिमेन अनअवेयर ऑफ द फैक्ट दैट लाइन इज वेरी नियर. और ये कैसी जगहों के पास ज्यादातर होते हैं? जो सपोज वाटर बॉडीज हैं, कोई पॉन्ड है, लेक है,
उसके आसपास जो भी आप देखेंगे ग्रासलैंड ग्रास होगी, वहीं बिल्कुल छुपकर ये इस लाइन है, टाइगर इस तरह से एनिमल्स ये बैठे हुए होते हैं। और आप विजन देखेंगे तो विजन इज यू नो वेरी एक्यूरेट इन द सेंस के बहुत इजीली आइडिया लगा लेते हैं कि कितना दूर है, और बहुत फोकस्ड होते हैं। जब वो अपना शिकार को देख रहा होता है, लाइन देखिए आप या फिर टाइगर, तो आप देखेंगे कि अपना फोकस सिर्फ एक एनिमल पर होगा। बहुत सारे अगर हर्ड ऑफ एनिमल्स, बहुत पूरा बहुत बड़ा झुंड है, तब भी उसमें एक एनिमल पर फोकस होगा, यानी कि बहुत जगह, तो बिल्कुल डिस्ट्रैक्ट नहीं होता। और उसी पर ज़्यादातर ऐसा भी होता है कि शिकार वो सक्सेसफुल हो जाता है, एंड समटाइम्स प्रे फॉर्चुनेट होता है और वो निकल जाता है ना। सो नाउ द नेक्स्ट पॉइंट इज दे आर एबल टू रन वेरी फास्ट, दैट अलाउज देम टू कैच देयर प्रे। और ये पूरा जो भी स्ट्रगल है खाने के लिए, इट डिपेंड्स ऑन स्पीड ऑल्सो कि हाउ वॉट इज द हाउ फास्ट इट रन्स। तो ऑब्वियसली लाइन रन्स वेरी फास्ट एंड विच अलाउज इट टू कैच इट्स प्रे। तो दीज आर द फ्यू अडेप्टेशंस इन लाइन, नॉट डियर। सो नाउ लेट्स कम टू अडेप्टेशंस इन डियर, in which if you remember that the first point that I discussed in case of lion is the part that I discussed is obviously our eyes, and so let's discuss the eyes of deer. They have eyes on the sides of the head which give them a wide range of vision. Center mein nahi hoti hain eyes, kya hoti hain, they have eyes on the side of the head. Aur kyun side mein hoti hai, बहुत बड़ी भी आईज होती है एंड यू कैन सी साइड में, साइड तक होती है वो, बिकॉज इट गिव्स अ ऑब्वियसली अ वाइड रेंज ऑफ विजन। वो अपने पीछे समझ लीजिए, बहुत कंप्लीट 360 डिग्री तो नहीं, बट बहुत अच्छा खासा आपको पता भी नहीं होगा कि वो आपको देख सकता अगर आप साइड में खड़े हुए। सो लाइन कैन डिटेक्ट यू, ठीक। दे हैव लॉन्ग ईयर्स टू हियर द मूवमेंट ऑफ प्रेडेटर्स। अगर प्रेडेटर बहुत obviously blessed है with special features, so prey भी जो है it is obviously it is equally blessed. They have long ears to hear the movement of predators. तो आपने देखा होगा deer के ears कैसे होते हैं, they are long, और इसकी वजह से क्या होते हैं, even a slight movement make them you know alert that obviously there is a danger near them. So they run very fast. आप यही देखेंगे अगर पानी की तरफ पास जा रहे हैं, और ज़्यादातर शिकार जो होता है वो ऐसे ही होता है कि एनिमल्स जब पानी पीने आते हैं, समर बहुत ज़्यादा होता है, इन ऑर्डर टू क्वेंच देयर थर्स्ट, सो यू कैन फाइंड के उसी टाइम शिकार भी हो जाता है। सो दे रिमेन वेरी अटेंटिव ड्यूरिंग दैट टाइम ऑल्सो। सो दिस इज़ द सेकेंड अडेप्टेशन, एंड द नेक्स्ट अडेप्टेशन, दे कैन रन वेरी फास्ट टू सेव देमसेल्व्स फ्रॉम प्रेडेटर्स। इफ द The predator run very fast, so they are also blessed with speed. They can also run very fast. अब आप देखेंगे population में भी, अगर आप देखेंगे तो deer की population ज़्यादा है और lion की कम है। ये भी एक चीज़ point notice करने वाला है कि food chain में अगर lion जो है हमेशा जो है उसको शिकार मिल जाता, तो obviously population herbivores की कम हो जाती। बट फूड चेन इज़ बैलेंस्ड, देयर इज़ अ बैलेंस इन नेचर, किसी की पॉपुलेशन कम हो रही है, किसी की ज़्यादा। सो दीज आर द थिंग्स दैट यू कैन टुक इनटू अकाउंट।